बाइक वाले के साथ भगाएगा क्या? भगाएंगे। बस वो C63 S। आवाम देखें खाली आप ट्राई करें ना। हम्म, ये चेक करें C63 S खड़ी हुई है, ये रैप्टर है। दो सी वो खड़ी हुई है। बस और चेक करें। ये चेक करें, दो दो रैप्टर एक साथ।
आदिल तो यार मुश्किल से, आप जानते हो आदिल को? जी जी। अच्छा। दूसरी बात ये है, इसकी गाड़ी कंप्लीटली बेस स्टॉक है। सही। वो तो लोग स्टेज 2 करवाते हैं, ये करवाते हैं ना। बिल्कुल ऐसा ही है। अबे ये तो अन्नस वाली है।